गिरना भी अच्छा है, औकात पता चलती है, और बुरे समय में साथ चलने वाले कितने हैं ये बात पता चलती है। हौसला मत हार गिरकर है मुसाफिर, अगर यहाँ दर्द मिला है तो दवा भी जरूर मिलेगी। किसी ने मुझसे पूछा कि पूरी जिंदगी क्या किया, तो मैंने हंसकर जवाब दिया कि किसी के भी साथ मैंने धोखा नहीं किया। जिंदगी का ये उसूल बना लो, जो आपको छोड़ दे उसे